तीन मछलियों की कहानी। एक गांव में पानी से लबरेज तालाब था। उस तालाब में सोनू, मोनू और भोलू नामी तीन मछलियां रहा करते थे। ये तीन मछलियां पानी में हंसते खेलते हुए रहा करते थे, लेकिन तीनों मछलियों का मिजाज अलग अलग था। सोनू दूर अंदेशी को मद्देनजर रखते हुए अक्लमंदी से काम लिया करती थी। मोनू इससे थोड़ा मुख्तलिफ थी। जब भी कोई मुसीबत आती तो उसी वक्त अपने अक्ल का इस्तेमाल करते हुए हल निकाल लिया करती थी। तीसरी मछली भोलू नाम के मुताबिक भोली थी, हमेशा बेफिक्री से रहा करती थी। कुछ अरसे बाद गर्मा के मौसम में धूप तेजी के साथ बढ़ने लगी और धूप की तमाज़त से तालाब का पानी सूखने लगा। मुश्किल घड़ी की दस्तक भांप कर सोनू अपने दोस्त मोनू और भोलू के पास गई और कहने लगी, दोस्तों, इस मर्तबा धूप की शिद्दत तेज होने लगी है, जिससे कम अरसे में तालाब का पानी सूख जाने का खदशा है। लिहाजा हमें चाहिए कि हम पहले ही गांव के बाहर मौजूद बड़े तालाब को चले जाएं, वरना पानी कम होने से शिकारी अपना जाल डाल देंगे और पानी कम होने से हम जाल में आसानी से फंस जाएंगे। सोनू की बातें संजीदगी से लेने के बजाय मोनू और भोलू अनजान हो गए और वहां से चले गए। ये देखकर सोनू बड़े तालाब को कूच कर गई। सोनू की दूरअंदेशी सही साबित हुई। धूप की शिद्दत से तालाब का पानी कुछ ही दिन में सूखने लगा और तालाब का पानी घुटनों तक पहुंच गया, जिससे शिकारियों ने तालाब में जाल फैला दिया और एक शिकारी के जाल में मोनू और भोलू दोनों फंस गए। मोनू ने मुसीबत को महसूस कर लिया और फौरन उसके जहन में ख्याल आया कि वो हरकत किए बगैर मरने का ढोंग करते हुए जाल में फंसे रहे। शिकारी ने जाल बाहर निकाला और मोनू को मरा हुआ देखकर ये मरी हुई मछली मेरे क्या काम की कहकर उसे तालाब में फेंक दिया। जिंदगी बच जाने से वो खुदा का शुक्र करने लगी। भोलू की समझ में कुछ नहीं आया, वो बेबस होकर जाल में फंसी रही। शिकारी ने जाल बीवी को दिया और कहने लगा, इसका सालन बना दो। इस तरह भोलू बेमदद व बेसहारा मारी गई। इसीलिए हमेशा दूर अंदेशी के जरिए मुस्तकबिल में आने वाली मुसीबत को भांप कर उसका हल तलाश करना चाहिए। अक्ल का इस्तेमाल करते हुए कामयाब होना चाहिए। अगर हम ऐसा नहीं करेंगे तो हम गैर जरूरी मसाइब में फंस सकते हैं। इस कहानी का सबक समझ गए ना? Hi kids! Hope you like the video. Subscribe for more videos. Visit us in Facebook and Twitter. Thank you. Bye bye.